दोस्तों, यहाँ पर एक लड़का और लड़की चुपचाप दूसरे लड़का लड़की को रोमांस करते हुए देख रहे होते हैं। फिर यह देखते देखते लड़की को भी रोमांस करने का मन करता है, तो लड़की लड़के को चूमने की कोशिश करती है। लड़का घबरा जाता है और गेट बंद हो जाता है। जैसे ही लड़का हिलता है, गेट की आवाज आती है। फिर जो साइड में लड़का लड़की रोमांस कर रहे होते हैं, वे डर जाते हैं कि कोई है। उनमें से एक लड़की कमरे के पास आती है और गेट खोलती है तो देखती है कि कोई नहीं है। असल में वे दोनों छुपे हुए होते हैं। फिर वह लड़की वहाँ से चली जाती है और लड़की दोबारा लड़के के साथ रोमांस करने लगती है। तभी वहाँ पर लड़के की मम्मी और लड़की की मम्मी आ जाती है और वह दोनों सुनाने लगती है। जो लड़का लड़की कमरे में छुपे हुए थे, वे देखते हैं कि कौन आ गया है। फिर उनकी मम्मियाँ सुनाते सुनाते उन्हें बोलती हैं, अब तुम्हारी शादी करवानी पड़ेगी। ये सुनकर वो दोनों खुश हो जाते हैं और वहाँ से चले जाते हैं।